तो मेरे तमाम भाइयों को ये मैं बताने लगा हूँ कि हम जो ओम मोड होता है, मैं दोबारा से आपको यहाँ से करके दिखाता हूँ कि ये हमारा डीसी मोड था। तो अब मैं इसको एक दफ़ा प्रेस करूँगा तो आप ये देखिएगा कि यहाँ पे ये जो निशान आता है इसको हम ओम मोड कहते हैं। ओम मोड के ऊपर हमारा जो कंपोनेंट होता है रजिस्टर, तो रजिस्टर में उसकी मुख्तलिफ़ रेजिस्टेंस होती है। रजिस्टर जो है हमारा ओम में भी आता है, किलो ओम में भी आता है और मेगा ओम में भी आता है। तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि जो हमारा रजिस्टर है वो कितनी उसकी जो है वो मिकदार है या उसकी क्वांटिटी है या उसकी जो भी उसकी जो फ्रिक्वेंसी है, ये रेजिस्टेंस है वो कितनी है। तो यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे डेमो देता हूँ। अब ये बोर्ड है, यहाँ पे रजिस्टर बहुत छोटा होता है। मैं कंपोनेंट्स की इंशाल्लाह ताला डिटेल में वीडियोस जो है वो इंशाल्लाह अपलोड कर दूँगा, तो जिससे आपको उसको पहचान करने में आसानी होगी। तो मैं यहाँ पे ये जैसे कि हमारा सीपीयू है, इसके पास अक्सर हमें छोटे छोटे सीपीयू रजिस्टर देखने को मिलते हैं। अब ये देखिएगा, आप मल्टीमीटर की तरफ देखें ज़रा, मल्टीमीटर की तरफ आप रीडिंग दिखाएं ज़रा। ये देखें आप 5.1, और अगर आप उस निशान के साथ आप देखें तो छोटा सा के लिखा हुआ है। तो के का मतलब ये है कि ये हमारा 5 किलो ओम का रजिस्टर है, किलो ओम। और अगर मैं यहीं पे कहीं और एक और रजिस्टर को देखता हूँ, तो अभी यहाँ पे आप ये देखें तो एक और रजिस्टर है इस ओम मोड के साथ भी के लिखा हुआ है। तो के का मतलब वही है कि किलो ओम में है ये हमारा, तो हमारा ये है 8.78, ये तकरीबन 9 किलो ओम के करीब हमारा ये वाला रजिस्टर बनता है। तो इसी तरह अगर इस ओम मोड के साथ एम लिखा हुआ आता है तो हम उसको मेगा ओम कहेंगे। और अगर कुछ न किलो लिखा आता है, न के लिखा आता है, न एम लिखा आता है, तो वो खाली हमारा ओम में होगा, मतलब उसकी जो रेजिस्टेंस है बहुत कम है। तो अब इसके बाद जो है मैं अगर इसका अब तीसरा मोड आपको दिखाऊं, तो यहाँ आप देखिएगा ये जो निशान है ये डायोड का निशान होता है, तो हम इसको डायोड मोड कहते हैं। तो ये हमें तमाम मीटर्स में ये निशान देखने को मिलते हैं। अब जैसे कि अगर आप यहाँ पे ये प्रॉप के ऊपर दिखाएं तो यहाँ भी कंपनी ने छोटे छोटे निशान बनाए हुए हैं कि हम इस प्रॉप के ज़रिए से डायोड मोड, वोल्टेजेस, ओम मोड, कैपेसिटर्स को चेक कर सकते हैं। तो अब मैं आपको थोड़ा सा डायोड मोड, अच्छा इसमें मैं ये थोड़ा सा बताऊंगा कि हमारे जो मदरबोर्ड में जो जब हम सप्लाइयों को चेक करते हैं, ट्रैक्स को चेक करते हैं, तो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल डायोड मोड का होता है। जैसे कि मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पे ये जो हमारी प्लस की वायर है इसको मैंने यहाँ पे रख दिया, और मैं यहाँ पे ये हमारा बैटरी कनेक्टर है, तो मैं इसकी रीडिंग लेता हूँ। आप उधर देखें, ये हमारी ग्राउंड की सप्लाई है, और अगर मैं ऊपर देखूँ तो ये हमारी प्लस की सप्लाई है, लेकिन ये